जो गाड़ी में बैठ जाऊँ तो वो नहीं बनना एक तरफ ध्यान दो, 60 रुपए गवर्नमेंट है, आप 50 दो तरफ का 50 ले जाएगा जब जहाँ उतारेगा तब किराया देगा। वही कह रहे हैं खेने वाली है ना जो तो कह दो कि 150 का दे नाम दे कह रही है राम प्यारी खेने वाली होना चाहिए चल फ्रेंड लगाऊंगा भैया भाई प्यारे चिकन न लगवा बोले देखते रहिए आप, मैं आ रहा हूँ जैसे ही लगाते हैं वैसे ही अपने निकालते हैं भाई जहाँ